ये छोटा सा पक्षी है जो यहाँ गन्ने के पत्तों को चीर चीर के लेके जाता है घोंसला बनाने के लिए। यहाँ पे गन्ने के सारे पत्ते छोटे छोटे टुकड़े करके ले जाता है और उससे अपना घोंसला बना रहा है। बताओ, कोई जानता हो इसका नाम? कौन सा पक्षी है ये? अभी तो कीड़े खा रहा है वो। जो कोई भी इस पक्षी का नाम जानता हो कमेंट जरूर करना। गौरैया जैसा लग रहा है पर गौरैया नहीं है ये।